हेलो फ्रेंड्स, तो स्वागत है आपका एक और मोटो ब्लॉग के वीडियो है। तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो में क्या होने वाला है, आज का वीडियो में हम टेस्ट करने वाले हैं ओपन कैमरा का जो नॉइज़ प्रॉब्लम होता है वो टेस्ट करेंगे। ओपन कैमरा जो है उसके बारे में मेरा जो एक फ्रेंड है वो सजेस्ट किया था, उसका भी एक यूट्यूब चैनल है। तो अभी हम टेस्ट कर रहे हैं, वो बताया था कि इसे यूज़ करने से जो है नॉइज़ वो काफ़ी ज़्यादा कम हो जाएगा। तो हम वही टेस्ट करने आए हैं इधर अपने घर के साइड, हम और विक्रम हैं अभी। अभी स्पीड वो काफ़ी अच्छा है, तो देखते हैं जो ऑडियो क्वालिटी है कैप्चर कर पाता है कि नहीं। तो शायद मेरे ख्याल से है, जो इसका पहले एक बार टेस्ट किए तो जो ऑडियो है वो ठीक ही आ रहा था। तो अभी जो है हम उसमें प्लास्टिक सर्जरी किए थे तो वो हटा दिए हैं। तो अभी देखते हैं जो नॉइज़ क्लियर आ रहा है कि नहीं आ रहा है। जो प्लास्टिक लगा हुआ तो उसको हम हटा दिए हैं। अभी जो नॉर्मली हम लोग टेस्ट कर रहे हैं कि कैसा आ रहा है कैसा नहीं। तो फिर अगर जो नॉइज़ प्रॉब्लम वो सॉल्व हो जाएगा तो फिर हम एंगल को कैसे ठीक करें वो देखेंगे। अगर आप लोगों को किसी को पता है कि एंगल जो है वाइड एंगल वो कैसे करें तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। इसमें जो वाइड एंगल नहीं दिया गया है और स्पीड भी काफ़ी 64-65 के आसपास है। तो ऑडियो क्वालिटी का आप पता देखते हैं कैसा होता है। तो फ्रेंड्स, क्या होगा इसमें, हमको आगे का फ्रंट व्यू दिखाने के लिए हमको जो है माउंट उसको ऐसे करना पड़ता है, तब जो है आगे का फ्रंट व्यू दिखता है। नहीं तो जो है वाइड एंगल नहीं है इसमें, तो इसीलिए अच्छा से क्वालिटी नहीं दिखता है। तो ये मेरा घर से लगभग 3 किलोमीटर दूर है, तो हम यहाँ पे टेस्ट करने आए हैं क्योंकि ये खाली रोड रहता है, ज़्यादा लोग आता नहीं है। अगर आप लोग को मोटो ब्लॉगिंग पसंद है तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और हमारे साथ कनेक्ट हो जाएं। तो को ऐसा ही इंटरेस्टिंग मोटो व्लॉगिंग वीडियो देखने को मिलता रहेगा। तो अभी हम लोग टेस्ट करते हैं जो क्वालिटी है कैसा आ रहा है। इधर आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा ऑफ रोडिंग है इधर, और और इसमें नॉर्मली मैं बोल रहा हूँ, ज़्यादा लाउडली मैं नहीं बोल रहा हूँ। तो देखते हैं कैसा क्या आता है। और मेरा शुरुआत मोटो व्लॉगिंग है, तो कुछ गलती होगा तो आप उसे नज़रअंदाज कीजिएगा। और इससे पहले एक वीडियो और डलाया गया था, लेकिन उसमें जो नॉइज़ था वो इतना ज़्यादा था कि जो साउंड है वो बिल्कुल नहीं आ रहा था। तो फिर देखते हैं हम लोग जो ऑफ रोडिंग आए करते हैं। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ कि आप लोग को ये वीडियो पसंद आया। वीडियो पसंद आया तो हमारे वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, सी यू।